ਹੈ ਉਹ ਲੈਣ ਤੋਂ ਮਨਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਮੁਖੀ ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ ਜਨਹਿਤ 9 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸੇਵਾ ਵਿਸਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। 1982 ਬੈਚ ਦੇ IPS ਅਧਿਕਾਰੀ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸੇਵਾ ਵਿਸਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ 2015 ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੀ ਅਕਾਲੀ ਭਾਜਪਾ ਗਠਜੋੜ ਸਰਕਾਰ ਨੇ DGP ਬਣਾਇਆ ਸੀ। ਪਰ ਸਵਾਲ ਇਹ ਕਿ ਆਖਿਰ ਕਿਉਂ DGP ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ 9 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਨੇ? ਕਿਉਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸੇਵਾ ਮੁਕਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ? ਇੱਛਾ ਇਹ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਜਾਗੀ ਹੈ? ਇਹ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ, ਪਰ 9 ਮਹੀਨੇ ਚੋਣਾਂ ਦਾ ਸਮੇਂ ਸਿਰ 'ਤੇ, ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ DGP ਹੁਣ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਦਿਲੀ ਇੱਛਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਨੇ। 9 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਮਿਲਿਆ ਹੈ, ਸੇਵਾ ਵਿਸਤਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ, ਉਸ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। UPSC ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਭੇਜੀ ਗਈ ਨਵੇਂ DGP ਲਈ ਪੈਨਲ। ਹੁਣ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ DGP ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਇਹ ਇੱਛਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਮਿਲ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਸੇਵਾ ਵਿਸਤਾਰ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ 9 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਹੋਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਸੇਵਾ ਮੁਕਤੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਦਿਲੀ ਇੱਛਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜ਼ਾਹਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਰ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵਾਕਈ ਦਿਲੀ ਇੱਛਾ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਰ ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਫਿਲਹਾਲ ਇਸ 'ਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪੜਤਾਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਖਬਰ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾ ਰਹੀ ਹੈ ਵੱਡੀ ਖਬਰ, ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਡੀ ਖਬਰ, DGP ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਡੀ ਖਬਰ। ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਇੱਛਾ ਅਤੇ DGP ਨੇ ਸੇਵਾ ਮੁਕਤੀ ਦੀ ਇੱਛਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ DGP ਮਿਲੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਮੁਕਤ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਨੇ। ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ ਜਨਹਿਤ 'ਚ 9 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸੇਵਾ ਵਿਸਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। 82 ਬੈਂਚ ਦੇ IPS ਅਧਿਕਾਰੀ ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸੇਵਾ ਵਿਸਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ 2015 'ਚ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਅਕਾਲੀ ਭਾਜਪਾ ਗਠਜੋੜ ਸਰਕਾਰ ਨੇ DGP ਬਣਾਇਆ ਸੀ। ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ DGP ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦੋਵਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ 'ਚ ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਦਿੰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਨੇ। ਕਈ ਵਿਵਾਦ ਵੀ ਰਹੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਅਤੇ ਕਈ ਕੰਮਾਂ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਕਈ ਉਤਾਰ ਚੜ੍ਹਾਅ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੈਰੀਅਰ 'ਚ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਟਕਰਾਅ ਵੀ ਵੇਖਿਆ ਗਿਆ DGP ਦੇ ਅਹੁਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਲਈ ਚੁਣੌਤੀ ਕਈ ਵਾਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ DGP ਦੇ ਅਹੁਦੇ ਲਈ, ਪਰ ਹੁਣ ਸਵਾਲ ਕਈ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਿ ਆਖਿਰ DGP ਨੇ ਸੇਵਾ ਮੁਕਤੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਛਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਦਿਲੀ ਇੱਛਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਖਿਰ ਕਿਉਂ, ਕਾਰਨ ਕੀ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਕੀ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਸਿਆਸਤੀ ਕਾਰਨ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਕੇਂਦਰ ਦਾ ਇੱਕ ਫੈਸਲਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਵੇ? ਪਰ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਦਿਲੀ ਇੱਛਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ 9 ਮਹੀਨੇ ਰਹਿਣ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਨਵੇਂ DGP ਦੀ ਇੱਛਾ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ, ਕੈਪਟਨ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ DGP ਅਤੇ DGP ਨੇ ਸੇਵਾ ਮੁਕਤੀ ਦੀ ਇੱਛਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਮੁਕਤ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ DGP ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਰੋੜਾ 1982 ਬੈਚ ਦੇ IPS ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ, ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਮੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ DGP ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ ਹਟਾਉਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੁੱਖ ਸਚਿਵ ਸਰਵੇਸ਼ ਕੌਸ਼ਲ ਨੂੰ ਹਟਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਪਰ DGP ਸੁਰੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹਟਾਇਆ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੂਬੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਅਤੇ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਮਕਾਜ 'ਚ ਹੋਈ
धार्मिक आगुआ की हत्यावा के मामले नू हल करन नू लैके भी इन्हां दी प्रशंसा हुई। पर इस तो बाद अरोड़ा मुख्यमंत्री दे काफ़ी करीब भी हुंदे नज़र आए। इसे करके एक कहा जाता है कि गठजोड़ अकाली भाजपा गठजोड़ जदों सरकार सी तद भी डी जी पी रहे ते जड़े इन्होंने काम किए, इस करके भी इन्हों गलपेट लाया गया कैप्टन अमरिंदर सिंह वालों भी। पर सवाल हुण ये खड़ा हो रहा है कि जदों एक्सटेंशन इन्हों होर मिल रहा है तो यह जहा कि कारण है जिन्हों लैके सेवा मुक्ति की इच्छा ये जाहिर कर रहे हैं। पर दूजे पासे कारण यह भी है कि डी जी पी की नियुक्ति लैके UPSC पैनल भेजने की जड़ी तैयारियां वेखिया जा रही ने, वो आखिर क्यों कैप्टन अमरिंदर सिंह ने की इन्हों मनाउन की कोशिश नहीं की कि तुसी 9 महीने का होर एक्सटेंशन तुहानू मिले तुसी सेवा कर सकते हो पंजाब दे लई, जां फिर किस तरीके का पूरा यह मुलाकात का समा बनिया रहा गलबात हुई, इसका खुलासा अजे होना बाकी है। पर इससे सियासत भी वेखी जा रही है, आप दे कई बागी आगुआ ने भी इसते तिखे प्रतिक्रम दिते ने। कैप्टन अमरिंदर सिंह अजीत डोभाल के इशारे से काम कर रहे हैं, खैरा भी यह गल कहते नज़र आए इस तो पहला। पर सेवा मुक्ति लई सुरेश अरोड़ा ने चिट्ठी लिखी, अगले 2 दिनों विच पंजाब सरकार भेजेगी पैनल। आखिर पैनल पंजाब सरकार वालों क्यों भेजा जा रहा है, क्योंकि जदों इन्होंने धार्मिक आगुआ की जड़ी हत्या हुई सी वह मामलों नू सुलझाया तो इन्हों की पिठ भी कैप्टन अमरिंदर सिंह ने थपथपाई सी। कहा जाता सी कि उन्होंने यह प्यारे DGP ने ते उन्होंने काम तो कैप्टन भी खुश ने। पर दूजा सवाल यह है जदों 9 महीने का यह एक्सटेंशन इन्हों दिता जा रहा है, दिल चाहे जाहिर कर रहे हैं कि सेवा मुक्ति मैं चाहता हाँ, पर 9 महीने एक्सटेंशन ना करना, दूजे पासे चोणा दे वेले नवे DGP का आना एक चुनौती वाला काम हो सकता है। पर DGP की नियुक्ति लैके UPSC पैनल भेजने की तैयारी भी किते ना किते इस गल पर इशारा करती है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह भी दुविधा विच फसे नज़र आ रहे हैं। पंजाब नू छेती मिल सकता है नवा DGP, क्योंकि UPSC नू एक पैनल भी भेजा गया है सरकार वालों। न्यूज़ रूम तो नवनीत सिंह वधवा साढ़े सहयोगी जुड़ चुके ने। नवनीत, सुरेश अरोड़ा कह रहे ने दिली इच्छा इन्हों की यह है कि सेवा मुक्ति उन्होंने चाहिए है, 9 महीने का एक्सटेंशन नहीं चाहिए, कारण की मन्ने जाना? देखो बिल्कुल सीधे तौर पर असं अमर कह सकते हैं कि अज की एक बहुत वड्डी खबर है, चूंकि जिहड़े पंजाब दे पुलिस मुखी ने DGP सुरेश अरोड़ा वालों सवेरे सब तो पहला लिविंग इंडिया न्यूज़ ने दस्या सी, जो जानकारी साढ़े को आई सी कि भई एक लैटर सेवा मुक्ति का, यानी कि हुण अगे सर्विस होर नहीं करना चाहते, एक लैटर वो जिहड़ा उन्होंने मुख्यमंत्री नूं लिखिया, मुलाकात भी की गई है जो जानकारी साढ़े कोल तक आई है। दूजे पासे 2 दिन पहला ही 9 महीने का एक्सटेंशन केंद्र सरकार वालों दिता गया सी, जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ने सवेरे एक फैसला दिता कि अपनी मर्जी नाल यानी अपने कानूनों के हिसाब नाल तुसी DGP की नियुक्ति नहीं कर सकते, उन्हें चुनौती दी गई थी जिन्हों खारिज कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट। उस तो 3 घंटे बाद एक्सटेंशन आया और हुण जिहड़ा अज DGP वालों इच्छा जाहिर की गई है कि वह एक्सटेंशन नहीं लेना चाहते, 31 जनवरी तक का जिहड़ा उन्हां दा कार्यकाल है उत्तों बाद अपनियां सेवावां नहीं देना चाहते, वो इच्छा जाहिर की गई। हुण जिहड़ी इस वेले एक वड्डी खबर निकल के सामने आ रही है कि एक पैनल अगले 2 दिनों के अंदर अंदर पंजाब सरकार जिहड़ा हैगा UPSC नूं भेजेगी, क्योंकि UPSC राही हुण पंजाब दे DGP की नियुक्ति होएगी। एक पैनल 3 लोगों का जाएगा, उन्हां चों डिसाइड होएगा कि किहड़ा DGP होएगा। सो जे पंजाब सरकार की हुण कवायद शुरू हो चुकी है कि अगले 2 दिनों के अंदर पैनल जाए, उस तो बाद प्रोसैस लगभग महीने का होएगा। सो सीधे तौर पर असं कह सकते हैं अमर के जो इच्छा जाहिर की गई है DGP सुरेश अरोड़ा वालों, जो जानकारी साढ़े को आई है उससे काम शुरू हो चुके हैं, यानी कि अगले महीने के अंदर अंदर पंजाब नू एक नवा DGP मिलन जा रहा है।
पर नवनीत सेवा विस्तार की जितों तक गल की जाए किस तरह वेख्या जाए कि यह सोच हो सकती है कि पंजाब सरकार दे कोल कोई ऐसा चेहरा नहीं है डी जी पी दे लई। नंबर एक, नंबर दो, जड़े पैनल की तुसी गल कर रहे हो मुस्तफा हो सकते हैं या फिर दिनकर गुप्ता, वो पैनल च ये समझा जाए दो मुख नाम। देखो बिल्कुल तुसी ठीक कह रहे हो, जड़े दो मुख नाम ने उन्हां चों सब तो उत्ते नाम हैगा दिनकर गुप्ता का। हालांकि तुसी कह सकते हो कि इस रैंक ते चट्टोपाध्याय भी हैगे, पर चट्टोपाध्याय नूं पहला ही आपां सीधे तौर पर कह सकते हैं, खुल के कह सकते हैं कि पंजाब सरकार साइडलाइन कर चुकी है पी एस पी सी ला के उन्होंने पुलिस हैडक्वाटर तो पटियाले शिफ्ट करके। जे ब्यूरोक्रेसी की असी गल करिए, छे महीने पहला ब्यूरोक्रेसी दे विच जो जंग खास तौर पर ना टॉप कॉप्स जिहड़े तीन टॉप कॉप्स ने, भावें चट्टोपाध्याय की गल करिए, दिनकर गुप्ता की गल करिए, सुरेश अरोड़ा की गल करिए, मुस्तफा हुण तक इस रेस तो बाहर सीगे, पर मुहम्मद मुस्तफा नूं जदों तो सिद्धू नूं हटा के हरप्रीत सिद्धू नूं एस टी एफ चीफ लाया गया, उस तो बाद उन्हां दा भी कद वध गया है और वह भी इस रेस च आ गए ने। पर सवाल वड्डा है कि यह बाद की गल है कि कौन होएगा, क्योंकि हुणे कवायद शुरू होएगी। तीन किहड़े नाम ने जिन्हों का पैनल बना के पंजाब सरकार वालों यूपीएससी को भेजा जाना है? जी जी, पहला नाम जाहिर जी गल है सीनियरिटी के हिसाब नाल दिनकर गुप्ता का हो सकता है और होएगा भी। दूजा नाम हो सकता है कोई और भी होवे, और तीजा नाम सीधे तौर पर मैं कह सकना कि मुहम्मद मुस्तफा हो सकता। हुण यूपीएससी किहदी चोण करेगी, क्योंकि कुछ पैरामीटर्स अमर हैगे, जे तुसी डी जी पी लाना है तो जो पैनल च नाम गए ने घट्टो घट दो साल का कार्यकाल उन्हों का रहा होवे, यानी कि जिहड़ा डी जी पी लगेगा घट्टो घट दो साल लई लगेगा। यह कुछ पैरामीटर्स कुछ कानून हैगे जिहड़े यूपीएससी के मुताबिक ने, इस करके पांच सूबे वालों यूपीएससी के उस कानून में चुनौती दी गई सी कि असी अपने कानूनों के हिसाब नाल डी जी पी अपॉइंट करिए, जिन्हों सुप्रीम कोर्ट ने खारज करता। हुण पैनल अगले दो दिन च जाएगा, प्रोसैस शुरू होएगा, यानी कि सीधे तौर पर असी कह सकते हैं कि जो इच्छा जाहिर की गई है सुरेश अरोड़ा वालों, उस इच्छा से सरकार ने काम करना शुरू कर दिया। नवे डी जी पी का आना काफ़ी रिस्की नहीं मनिया जा सकता क्योंकि चोणा सरते ने। दूजे पास नवनीत तुहानू भी याद होगा हिंदू आगुआ की जो हत्या हुई सी, इहो शख्स जिन्हें मामला जल्द तो जल्द सुलझाया सी, इहो व्यक्ति है जिहड़ा अकाली भाजपा गठजोड़ सरकार के समय भी डी जी पी रहा, तो पंजाब सरकार के समय भी डी जी पी रहा, तो जो सरकार बनी इनू हटाया नहीं गया, इनू रिटेन किया गया। पर हुण दिल्ली इच्छा जड़ी ना दी है वो सेवा मुक्ति दी है, तुहानू लगता कैप्टन अमरिंदर सिंह किते ना किते इन्हां नूं समझाना चाहिदा सी कि इलैक्शन है, नौ महीने का समय तुसी रुक सकते हो, दूजे पासे वो पैनल भेज रहे हैं, किस तरह वेख्या जाए ये चीज़? देखो कुछ परसनल रीजन अमर आपां कह सकते हैं कि हो सकते हैं, हालांकि एक सब तो वड्डी गल हुंदी है कि जदों सूबे च किसे पार्टी की सरकार बदलती है तो सब तो पहला टॉप ऑफिसर बदले जाते हैं। सुरेश अरोड़ा एक अजिहे ऑफिसर ने जिन्हां नूं नहीं बदला गया, यानी कि अकाली सरकार तो लैके हुण तक डी जी पी की सेवा संभाल रहे हैं, बेदाग छवि है, हालांकि कई सवाल कई बार किंतु परंतु उठते रहे हैं। पर जे सुरेश अरोड़ा तो थले दे अफसरां दी असी गल करिए, शायद सरकार इस करके भी रिटेन करना चाह रही है जो लड़ाई उस सैकंड लेवल ऑफिसर्स दे विच जिहड़े हुण डी जी पी दे रेस च हैगे, वो जिहड़ी लड़ाई हैगी शायद उस लड़ाई तों हजे उहदे च ना जाया जाए, क्योंकि सरकार पहलां अपने कामकाज नूं लैके सवालां दे घेरे च है। सो लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति को लैके या सीधे तौर पर कही, चूंकि सरकारां दे नाल नाल पुलिस का एक वड्डा रोल हुंदा है किसी सूबे नूं चलाउण दे लई, जे उहदे च टॉप कॉप्स टॉप ऑफिसर्स दे विच किसी तरह का कोई क्लैशिज होणगे सो वो इफेक्ट करते हैं सूबे की कानून व्यवस्था नूं भी और राजकाज नूं भी। सो सीधे तौर पर असीं कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री शायद इसे करके चाहते सी कि रिटेन किया जाए, एक्सटेंड किया जाए अक्टूबर तक या सितंबर तक, पर यूपीएससी का कानून और सब तो वड्डी गल कि जिहड़ी इच्छा जाहिर की गई है हुण उस इच्छा दे अगे लग नहीं रहा कि शायद कोई होर गल काम करती नजर आएगी। हाँ ऐसे करके कह रहे हैं कि दो दिन के अंदर अंदर पैनल भेजने की तैयारी पंजाब सरकार ने शुरू कर दी। ठीक है जी, धन्यवाद तुहाडा बहुत बहुत। तो पंजाब पुलिस नाल जुड़ी सब तो वड्डी खबर तां दिखा रहे पंजाब नूं छेती मिल सकता है नवा डी जी पी, वड्डी खबर लगातार तुहाडे सामने, अगले दो दिनों विच पंजाब सरकार भेजेगी पैनल, पैनल च पांच नाम ने, दो नाम मुख तौर तो दिनकर गुप्ता मुस्तफा सूत्र ये दस रहे ने फिलहाल। डी जी पी सुरेश अरोड़ा पहला ही जाहिर कर चुके ने इच्छा दिली इच्छा कि एक्सटेंशन उन्होंने नहीं चाहिए है।